नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल नॉलेज विद सतीश पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको एक ऐसी कमाल की ट्रिक बताने वाले हैं जिसमें अगर आपके मोबाइल का साउंड कम आता है, आपके मोबाइल में आप कोई वीडियो चलाते हैं, पिक्चर चलाते हैं, मूवी चलाते हैं, आप कहीं कॉल पे बात करते हैं, वीडियो कॉल पे बात करते हैं, तो आपके मोबाइल का साउंड बहुत ही स्लो होता है और चाहकर फुल करने के बावजूद भी आपको सुनने में प्रॉब्लम होता है, मूवी देखने में प्रॉब्लम होता है। तो आपको आज एक हम कमाल की ट्रिक ऐसी बताने जा रहे हैं जिसको करने के बाद आपके मोबाइल का साउंड 200 से लेकर 500 गुना तक बढ़ जाएगा और आप उसका लुत्फ़ उठा पाएंगे, उसका एंजॉय कर पाएंगे और आपकी प्रॉब्लम चुटकियों में सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए दोस्तों अपना प्ले स्टोर हम ओपन कर लेते हैं और यहाँ सर्च बॉक्स में टाइप करते हैं वॉल्यूम बूस्टर। वॉल्यूम बूस्टर लिख करके दोस्तों सर्च करते हैं। तो सर्च करने के बाद कुछ इस तरीके से पेज खुल के सामने आएगा। यहाँ आपके सामने देखिए ढेर सारे ऐप्स खुल के सामने आ जाएंगे, लेकिन दोस्तों इसमें सभी ऐप अच्छे नहीं होते हैं, इसमें काफ़ी ऐप फेक होते हैं। इसमें सबसे काम का ऐप देखिए, जो ये रेड कलर का आपको दिख रहा है वॉल्यूम बूस्टर गुड ईवी, आपको सिर्फ इस पर टच करना है और इसको इंस्टॉल कर लेना है। मेरे मोबाइल में पहले से इंस्टॉल है, इसलिए यहाँ ओपन का ऑप्शन दिख रहा है दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं, इसका सेटिंग आपको दिखाते हैं। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आप क्या करना है, वॉल्यूम बूस्टर ऐप को आपको ओपन कर लेना है। जब ऐसे ही इसको ओपन करेंगे आप, तो इस तरीके से खुल के आपकी आंखों के सामने आ जाएगा। दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं ये एकदम फुल है, आपको जितना आपके मोबाइल की क्षमता है ये आपको दिखा रहा है, जो आपको मोबाइल से जो आवाज़ आ रही है। बस दोस्तों ये ऊपर दो लाइन ही आपको नीचे दिखाई दे रहा है, ये लाइन जितना आप आगे बढ़ाएंगे आपके मोबाइल का ऊपर वाला लाइन फुल करने के बाद आपके मोबाइल की साउंड की क्षमता 200% तक बढ़ जाती है। उसके बाद भी अगर आपको साउंड में कमी दिखाई देता है, आपको लगता है कि नहीं मेरा साउंड थोड़ा सा और ज़्यादा होता तो और अच्छा होता, तो ये देखिए नीचे का जो लाइन है इसको आप अपनी सुविधा के अनुसार बढ़ा घटा सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर देखिए वार्निंग दिया गया है कि ये 40% बढ़ाने पर ही आपके मोबाइल का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा तेज़ हो चुका होगा। दोस्तों अपने हिसाब से आप इसको आगे पीछे करके आप सेट कर सकते हैं। और एक सेटिंग और है, यहाँ देखिए बाईं तरफ आपको कोने में ऊपर सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको इस पर टच कर देना है। और यहाँ पर एक सेटिंग का ऑप्शन आपको दिख रहा है, आपको इस पर टच कर देना है। और यहाँ नीचे तीसरे ऑप्शन में मैक्सिमम अलाउड बूस्ट दिया है, आपको इस पर टच करना है। यहाँ पर भी आप देखिए अपने सुविधा के अनुसार 80%, 90%, 70%, 100% आप सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों हम आपको ये पूरा विश्वास दिलाते हैं कि ये ऐप लोड करने के बाद और इस सेटिंग को ऑन करने के बाद आपके मोबाइल की क्षमता, आपके मोबाइल के साउंड की क्षमता 200% से लेकर 500% तक बढ़ जाएगी और आपको ज़बरदस्त साउंड क्वालिटी आपके अपने पुराने मोबाइल में ही आपको ऐसी क्वालिटी मिलेगी कि आपको यकीन नहीं होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें, ताकि हमारी आने वाली अन्य सभी यूजफुल वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और आप उसका लाभ उठा सकें। बहुत बहुत धन्यवाद।